চার দশক পর আবারও ভারতের পতাকা গর্বের সঙ্গে উঠবে মহাশূন্যে আর সেই গর্বের নাম শুভাংশু শুক্লা আসুন জেনে নিই এই শুভাংশু শুক্লা ফাইটার পাইলট থেকে মহাকাশচারী হয়ে ওঠার গল্পটা নমস্কার আমি বিশ্বজিৎ আর চিত্রলিপি ইউটিউব চ্যানেলের আরও একটি নতুন ভিডিওতে আপনাদের সকলকে স্বাগত জানাই আজ আমরা এমন একজন ভারতীয় কথা বলবো যিনি মহাকাশে ভারতের নাম উজ্জ্বল করে রেখেছেন তিনি হলেন গ্রুপ ক্যাপ্টেন শুভাংশু শুক্লা যিনি সম্প্রতি আন্তর্জাতিক মহাকাশ স্টেশনে আইএসএস এ পা রেখে ইতিহাস তৈরি করলেন রাকেশ শর্মার একচল্লিশ বছর পর তিনি দ্বিতীয় ভারতীয় যিনি মহাকাশে গেলেন এবং প্রথম ভারতীয় হিসাবে আইএসএসে পরিদর্শন করলেন শুভাংশু শুক্লা একজন ভারতীয় বিমান বাহিনীর টেস্ট পাইলট এবং ইসরোর মহাকাশচারী সাল উনিশশো পঁচাশি দশই অক্টোবর উত্তরপ্রদেশের লখনউতে তিনি জন্মগ্রহণ করেন ছোটবেলা থেকেই তার মহাকাশের প্রতি ছিল বিশেষ আগ্রহ তিনি ভারতের মানব মহাকাশযান কর্মসূচির অর্থাৎ গগনযানের জন্য নির্বাচিত চারজন মহাকাশচারীর মধ্যে একজন সাল দু হাজার পঁচিশ পঁচিশে জুন শুভাংশু শুক্লা একজিও মিশন ফোরের পাইলট হিসাবে হ্যালকন নাইন রকেটে চড়ে আন্তর্জাতিক মহাকাশ স্টেশনের দিকে যাত্রা শুরু করে শুভাংশু শুক্লার প্রিয় খাবার গাজরের হালুয়া তার মা যত্ন সহকারে সেই গাজরের হালুয়া বানিয়ে মহাকাশে পাঠিয়েছেন এই মিশনে তার সাথে ছিলেন মার্কিন কমান্ডার পেগি হুইটসন পোল্যান্ডের মিশন বিশেষজ্ঞ লাভ উজানস্কি এবং হাঙ্গরির মিশন বিশেষজ্ঞ টিবোর কাপু এই চোদ্দ দিনের মিশনে তারা প্রায় ষাটটিরও বেশি বৈজ্ঞানিক পরীক্ষা চালাবে তার মধ্যে আমাদের ভারতীয় ইজরোরই সাতটি ডিজাইন করা রয়েছে মহাকাশে পৌঁছেই শুভাংশু শুক্লা ভারতীয়দের বার্তা পাঠিয়েছেন তিনি জানিয়েছেন মহাকাশে মাত্রা না থাকায় সবকিছুই আলাদা। ঘুমানোটা একটা বড় চ্যালেঞ্জের হয়ে দাঁড়ায়। এই পরিবেশের সঙ্গে অভ্যস্ত হতে বেশ কিছুটা সময় লাগবে। Mission 73 Crew, Axiom Space. Anne McClain and Nicole Ayers of NASA along with Johnny Kim, Kirill Petsko, Sergey and Chesenhovs for Peggy Whitson and Shivaji Shukla, Swabochnis Mansky, Vishnevsky and a Tibor Kapou. तो सबसे पहले तो ये बताइए वहाँ सब कुशल मंगल है आपकी तबियत ठीक है जी प्रधानमंत्री जी बहुत बहुत धन्यवाद आपकी विशेष का और 140 करोड़ मेरे देशवासियों के विशेष का मैं यहाँ बिल्कुल ठीक हूँ सुरक्षित हूँ आप सबके आशीर्वाद और प्यार की वजह से बहुत अच्छा लग रहा है बहुत नया एक्सपीरियंस है ये और कहीं ना कहीं बहुत सारी चीजें ऐसी हो रही हैं जो दर्शाती हैं कि मैं और मेरे जैसे बहुत सारे लोग हमारे देश में और हमारा भारत किस दिशा में जा रहा है ये जो मेरी यात्रा है ये पृथ्वी से ऑर्बिट की 400 किलोमीटर तक की जो छोटी सी यात्रा है ये सिर्फ मेरी नहीं है मुझे लगता है कहीं कही ना कहीं हमारे देश की भी यात्रा है बिकॉज जब मैं छोटा था मैं कभी सोच नहीं पाया कि मैं एस्ट्रोनॉट बन सकता हूं लेकिन मुझे लगता है आपके नेतृत्व में आज का भारत ये मौका देता है और उन सपनों को साकार करने का भी मौका देता है तो ये बहुत बड़ी उपलब्धि है मेरे लिए और मैं बहुत गर्व फील कर रहा हूँ कि मैं यहाँ पे अपने देश का प्रतिनिधित्व कर पा रहा हूँ धन्यवाद शुभ आप दूर अंतरिक्ष में है जहां ग्रेविटी ना के बराबर है पर हर भारतीय देख रहा है कि आप कितने डाउन टू अर्थ है आप जो गाजर का हलवा ले गए हैं क्या उसे अपने साथियों को खिलाया जी प्रधानमंत्री जी ये कुछ चीजें मैं आ, अपने देश की खाने की लेके आया था जैसे गाजर का हलवा मूंग दाल का हलवा और आमरस और मैं चाहता था कि ये बाकी भी जो मेरे साथी हैं बाकी देश देशों से जो आए हैं वो भी इसका स्वाद लें और चखें जो भारत का जो रिच कलर हमारा जो हेरिटेज है उसके उसका एक्सपीरियंस लें तो हम सभी ने बैठ के इसका स्वाद लिया आ, साथ में और सबको बहुत पसंद आया कब वो नीचे आएंगे और हमारे देश आए और इनका स्वाद ले सके हमारे साथ शुभ परिक्रमा करना भारत की सदियों पुरानी परंपरा है आपको तो पृथ्वी माता की परिक्रमा का सौभाग्य मिला है अभी आप पृथ्वी के किस भाग के ऊपर से गुजर रहे होंगे जी प्रधानमंत्री जी इस समय तो मेरे पास ये इंफॉर्मेशन उपलब्ध नहीं है लेकिन थोड़ी देर पहले आ, मैं आ, खिड़की से विंडो से बाहर देख रहा था तो हम लोग हवाई के ऊपर से गुजर रहे थे और आ, हम दिन में 16 बार परिक्रमा करते हैं 16 सूर्योदय और 16 सन्यास सनराइज और सनसेट हम देखते हैं ऑर्बिट से और बहुत ही अचंबित कर देने वाला ये आ, पूरा प्रोसेस है आ, इस इस परिक्रमा में इस तेज गति में जिस हम इस समय करीब अट्ठाईस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रहे हैं आपसे बात करते वक्त और ये गति पता नहीं चलती क्योंकि हम तो अंदर हैं लेकिन कहीं ना कहीं ये गति जरूर दिखाती है कि हमारा देश कितनी गति से आगे बढ़ रहा है इस समय की हम यहाँ पहुंचे हैं और यहाँ से और आगे जाना है अच्छा शुभ अंतरिक्ष की विशालता देखकर सबसे पहला विचार क्या है आपको प्रधानमंत्री जी सच में बोलो तो जब पहली बार हम लोग ऑर्बिट में पहुंचे अंतरिक्ष में पहुंचे तो पहला जो व्यू था वो पृथ्वी का था और पृथ्वी को बाहर से देख के जो पहला जो पहला ख्याल और पहला जो थॉट मन में आया वो ये था कि पृथ्वी बिल्कुल एक दिखती है मतलब बाहर से कोई सीमा रेखा नहीं दिखाई देती कोई बॉर्डर नहीं दिखाई देता और दूसरी चीज जो बहुत नोटिसेबल थी जब पहली बार भारत को देखा तो हम मैप पे पढ़ते हैं भारत को हम देखते हैं बाकी देशों का आकार कितना बड़ा है हमारा आकार कैसा है वो मैप पे देखते हैं लेकिन वो सही नहीं होता क्योंकि वो एक हम थ्री ऑब्जेक्ट को टू यानी पेपर पे हम उतारते हैं भारत सच में बहुत भव्य दिखता है बहुत बड़ा दिखता है या जितना हम मैप पे देखते हैं उससे कहीं ज्यादा बड़ा और जो वननेस की फीलिंग है पृथ्वी की वननेस की फीलिंग है जो हमारा भी मोटो है कि अनेकता में एकता वो बिल्कुल इतन, उसका महत्व ऐसा समझ में आता है बाहर से देखने में कि आ, लगता है कि कोई बॉर्डर एग्जिस्ट नहीं करता कोई राज्य नहीं एग्जिस्ट करता कंट्रीज नहीं एग्जिस्ट करती फाइनली हम सब ह्यूमैनिटी का पार्ट है और अर्थ हमारा एक घर है और हम सब के सब उसके सिटीजन है एवं तारे देख लेशु शुक्लार यही ভারতের মহাকাশ গবেষণা একটি নতুন দিগন্ত উন্মোচন করেছে তিনি কাঁধে তেরাঙ্গা নিয়ে মহাকাশে গেছেন তার এই অভিজ্ঞতা ভারতের নিজস্ব মহাকাশ স্টেশন তৈরির লক্ষ্য এবং গগনযান মিশনের জন্য অত্যন্ত গুরুত্বপূর্ণ ভূমিকা পালন করবে শুভাংশু শুক্লা শুধু একজন মহাকাশচারী নন তিনি কোটি কোটি ভারতীয়র স্বপ্ন এবং আকাঙ্ক্ষার প্রতীক তার এই যাত্রা আমাদের নতুন প্রজন্মের জন্য বিজ্ঞান ও মহাকাশ গবেষণার প্রতি আগ্রহ জাগিয়ে তুলবে আমরা তার নিরাপদে ফিরে আসা এবং ভবিষ্যতে সাফল্যের জন্য শুভকামনা জানাই কন্নিশ জানাই শুভাংশু শুক্লাকে তো ভিডিওটি আপনাদের কেমন লেগেছে অবশ্যই কিন্তু আপনাদের মূল্যবান মতামত আমার কমেন্ট বক্সে জানাবেন ভালো লাগলে একটি লাইক শেয়ার এবং আমার চ্যানেলে নতুন হয়ে থাকলে অবশ্যই আমার চ্যানেলটি সাবস্ক্রাইব করে পাশের বেলায়কনটি প্রেস করে রাখবেন আজকের মতন বিদায় নিচ্ছি এখানেই দেখা হচ্ছে নেক্সট ভিডিওতে নেক্সট কোনো এপিসোডে ততক্ষণ সকলে ভালো থাকবেন সুস্থ থাকবেন ধন্যবাদ